કરી શકે ના કોઈ તારા ગુણો ના સરવાળા યુગો સુધી જળ હળશે ભુવન ભાનુ ના અજવાળા યુગો સુધી જળ હળશે ભુવન ભાનુ ના અજવાળા તુજને ઓ જિન શાસન ના રખવાળા યુગો સુધી જળ હળશે ભુવન ભાનુ નાજવા. પૂજ્યપદ ગુરુદેવ શ્રી ભુવન ભાનુ સુરીશ્વરજી મહારાજ કે આશીર્વાદ ઓર પ્રેરણા સે સરસ્વતી કી કૃપા દૃષ્ટિ સે વિશ્વહિત ચિંતક જૈનાચાર્ય વિજય રત્ન સુંદર સુરીશ્વરજી મહારાજ સાહેબ સે आज हमें जुड़ने का मौका मिला है. गुरुदेव जीवन का अर्थ हो आप, जीवन का भावार्थ हो आप, शास्त्रों का गाथार्थ हो आप श्री में जो ज्ञान समाया हुआ है, जो त्याग इन्होंने अपनाया हुआ है, इसकी कल्पना करना कठिन है. आप नहीं मानो इतनी अच्छी मानस है. मैं बोला सचमुच छोड़ना चाहते हैं મારે સાહેબ, એક બાબત બતાવો, છોડના નહીં ચાહતો તો આપને તો મુજે બુલાયા નહીં. મેં જાનબુઝ કે આપકે પાસ આયા ઓર આપસે પૂછ રહા હું, અંદર મેં ચૂભ રહા હૈ ઓર ઇસલિયે તો આપકો પૂછતા હું કે માનસ સાહેબ કુછ રાસ્તા બતાવો. મેં બોલા આર્થિક સ્થિતિ બહુત અચ્છી, યે 22-20 સાલ પહેલે કી બાત. મેને કહા એક કામ કર, નિયમ લે લે, કભી ભી બોટલ પી લિયા, કભી ભી એક ગ્લાસ ભી પી લિયા ના, 1 લાખ રૂપિયા કી પેનલ લિખી તું મુજે દે દેગા, 1 લાખ. એક મિનિટ મેરે સામને દેખતે ચલા માનસ સાહેબ, 1 લાખ રૂપિયા એક બોટલ કા, બોલા છોડના હૈ તો ઇસસે કમ મેં નહીં ચલેગા. લે લિયા. અને હવે તમને કહું, વો નિયમ દેને કે બાદ મેને વો બેટે કા એડ્રેસ લે લિયા થા. છેલ્લા 20 વર્ષથી દર વર્ષે ને પત્ર લખું છું કે લાખ રૂપિયા ક્યારે મોકલે. મને કે આવતા છે રાહ જોજો સાહેબ, એક બોટલના લાખ બેવકૂફ છું સાહેબ ગયા. મગર એક કારણ, મેરે બેટે કે હૃદય મેં, મેરી પત્ની કે હૃદય મેં, મેરી મેં આપકો એક છોટા સા સચ બોલો, આપકે ઘર મેં આપ ટીવી દેખતે હો ઉસી ટાઈમ આપકા એક લોતા બેટા આપકી બાજુ મેં આ જાય ઓર આપ જો દેખ રહે હો વો આપકા બેટા આપકે સામને દેખ કરકે પૂછે, પાપા આપ યે દેખતે હો ક્યા? ऐसा 100% आप नहीं देखते हो, गारंटी के साथ, भले ही रात को 12 बजे. साल के पहले मैं जब अहमदाबाद था ना, तब एक कॉलेज की प्रोफेसर लेडी अनमेरिड, રોજ રાત કો સોને કે પહેલે અપને ભાઈ સે ફોન કરકે ઉનકી ભત્તીજી કો ખુદ કે પાસ સોને કે લિયે બુલા લેતી થી. યે શેડ્યુલ બરાબર ચલા. ઓર એક દિન ભાઈ કો ફોન કિયા, ભત્તીજી ટૂર પે ગઈ હૈ, નહીં આ પાયેગી, મગર મેં અકેલી સોતી નહીં હું, ખેર વો પ્રોફેસર થી એજ 57 અબાઉટ, મેરે લડકે કો મેં ભેજ દેતા હું, 17 સાલ કા હૈ, ખેર ભેજ દો. વો લડકા આયા, માઉસી લગતી નહીં માસી યની, રાતના ટાઈમમાં સાંજના ટાઈમમાં જમીને બેઠા અને ટીવીની સિરિયલ ચાલુ કરી, કરીબન રાત કો 9:30 બજે વાં તક દેખા ઓર ફિર માસીને કહા કે બસ અભી બંધ કરો, મેં સો જાના ચાહતા. માસી યા સુયો, લડકા વહાં હૈ. માઉસી સોને કે બાદ વો લડકેને ટીવી કી સિરિયલ ચાલુ રખી ઓર જો દેખતે ચલા, જો દેખતે ચલા. 15-17 સાલ કી ઉમ્ર મેં યે રાત કી સિરિયલ મેં ઉસને જો ભી દેખા, જો ભી દેખા, આપ સમજ પાએંગે ક્યા દેખા. વો દેખને કે બાદ નશા મેં આ ગયા,
माँ से भी बड़ी उम्र की अपनी मासी वहां सोई हुई थी, उन पर रैप करने का प्रयास किया। ये बाहर आया, पूरा अहमदाबाद हैरान था। और जैसे ही लड़के ने मौसी पर जंप लगाए, मां हैरान, क्या करता है तू, हरामखोर, क्या करता है, छोड़ूंगी नहीं तुझे। और उसी टाइम मासी ने गर्मी से कहा, बेटा देख, कुछ भी किया ना तेरे बाप को मैं कल सुबह बता नहीं दूंगी। और वही मासी के टेबल के पास कैंची पड़ी थी, कातर, एक बाजू आनसो, बीजी बाजू मासी ने धमकी, काले पप्पा ने खबर पड़े तो मारी हालत सुधाए, 20 वर्ष पहला की बात, हाथ मानी थी कातर, 57 वर्ष की मना मासी ना टुकड़े टुकड़ा, 52 टुकड़ा करी ना क्या, 52 टुकड़ा। ये किसी के घर की कथा तो मेरे घर की भी कथा बन सकती है। आप ये दावा के साथ बोल सकते हो, गुरुदेव कैरेक्टर की जो डेफिनेशन आपने बताई 100% हमारे पास वो कैरेक्टर है, बोल सकते हो, आपके बेटे के हृदय से आपकी छवि उतर नहीं जाएगी। वो झूठ, वो चोरी, वो वाइन, वो विचार, हर चीज। ग्यारह बजे, 12 बजे, 1 बजे, 2 बजे, पॉन वेबसाइट, सब कुछ खुला पड़ा है, सब कुछ। करोड़ों रुपया जिस घर में वो दरवाजा खुला है, वहां कोई चौकीदार है नहीं। विवेक का चौकीदार जब तक आपके मन के पास नहीं होगा, तब तक सब दरवाजे खुले तो मर जाएंगे। विवेक ये चौकीदार से नंबर एक, रॉन्ग एटीट्यूड प्लीज, राइट एटीट्यूड लवो, दुख खत्म, गुड बिहेवियर आरो, अप्रियता खत्म, एक अच्छा कैरेक्टर बना दो, क्या बचेगा? आप मुझे बता पाएंगे गुड कैरेक्टर से क्या होता है? एक ही काम होता है, आपकी इज्जत बच जाती है। और नंबर चार, डेयरिंग, आप कुछ भी अच्छे मार्ग पर चलना चाहते हो तब आपको लोग डराने वाले बहुत मिल जाएंगे। दीक्षा के पहले कई लोगों ने हमको भी डराया था, चलो दीक्षा की बात तो छोड़ो, मगर हम दिल्ली तक जा रहे थे तब भी लोग डराते थे, एमपी की ओर जा रहे थे तब भी लोग डराते थे, गर्मी बहुत है, वो है गोचरी पानी, ये छोड़ो सब। मैं आपको पूछना चाहता हूं, कुछ भी अच्छा निर्णय आपको करना है ना, तो लोग डराने वाले बात मिल जाएंगे। अभी भी 6 दिन के प्रवचन के बाद तुम किसी को बार बोलो ना कि गुरुदेव का प्रवचन सुनने के बाद लगता है इसमें हम बदलाव लाएंगे, छोड़ दे यार, कुछ नहीं होगा, ये होगा वो होगा, आपको डराने वाले कदम कदम पे मिलेंगे। सब बोलो, आपके पास डेयरिंग है क्या? मैं मेरे भाई की बात करूं, पद्म सुंदर, इनका भाई दीपक जी, इनका नाम था, छोटी सी बात, डेयरिंग क्या हो सकती है? सहस्त्रबना पार्षद बैंडस्टैंड में हमारा गुरुदेव भुवन भानु सिम्हा गए चातुर्मास था, वो मिलने के लिए आया। गुरुदेव अठम की आराधना शुरू हो रही ना, अठम करता हूं, अठम एटले खबर नहीं कितना उपवास, ठीक है, 3 का पचकान ले लिया, और 3 का पचकान लेने के बाद शाम को मेरे पास आया, गुरुदेव मेरे भाई भी यहाँ हैं चातुर्मास, आप भी हो, गुरुदेव भी है, 3 उपवास किया, कल गुरुदेव घर पे पगलिया करेंगे। मैंने बोला दीपक एक बात का जवाब देगा, ये 3 दिन पूरा हो गए इसलिए पालना करना है कि अशक्ति है इसलिए? गुरुदेव अशक्ति तो कुछ नहीं। मैं बोला फिर 28 में क्या दिक्कत है? ठीक है, आपकी इच्छा तो 28 कर दूंगा। दूसरे दिन गुरुदेव भुवन भानु सिम्हा के पास गया और 28 का पचकान लिया, 5 का। 8वें दिन आया, गुरुदेव आपके कहने से 3 का 8 का तो चौकम उठा लिया, अभी कल पढ़ना,
बस यहाँ से गुरुदेव 10 मिनट का रास्ता है, शांति नगर अपार्टमेंट में रहता हूँ, आप कब आएंगे? बोला दीपक तेरे चेहरे से पता नहीं लगता कि 8 पूरे हो गए। गुरुदेव आप भी तो कमाल कर दो, 3 का 8 किया अभी भी चेहरा चेहरा लगते। मैंने बोला दीपक एक काम, एक धक्का और अठम आंखों की शर्म, 3 का 8, 8 का 11। 11 उपवास के बाद आया, तमने खबर है मने किसी दू कहीं कीधु नहीं, एने छे ने पाकिट मधी मग काढ़ी दिखाया, साहब हवे कहीं बोलता नहीं अकाले पाणी छे, मग नु फेंके साहब लिया हुए तो मस्जिद मंदिर ध्याना मग करी काले खावाना छे, क्यारे आवो छो बोलो। दीपक एक बात मान लिया कि तेरा पाना पक्का है, मगर एक बात बताओ, अभी मैं तो नहीं कहूंगा मैं कमाता हूं, चल गुरुदेव के पास। और गुरुदेव भुवन भानु सीमा के पान लेके गया, आचार्य छे जिन धर्म ना दक्ष व्यापारी सुरा, और जय सही गुरुदेव दीपक। मैं बोला गुरुदेव दीपक को 11 पूरा होगा, 11 ऐसा? और दीपक सच बताऊं तेरे जैसी तपस्या हो ना तो मैं भी तो करूं, 11 उपाय तेरे चेहरे पे लगता नहीं, बिल्कुल नहीं लगता, ये रत्न सुंदर बोलता है इसलिए मान लेता हूं। गुरुदेव वो जो बोलते हैं ना वो सही है, 11 उपास ऐसे भी किया मगर कुछ पता नहीं चला। तो गुरुदेव ने बताया दीपक मैं यहाँ, तेरे भाई महाराज यहाँ, भाई के पिताजी यहाँ, सबको यहाँ, और 11 के बाद पढ़ना क्या करूं, कल और 11 आंखों की शर्म। और बता दिया गुरुदेव ये पैकेट लाया था, आपके पास लाए नहीं होते तो पक्का था, मगर आपकी बात को ना नहीं कर सकता हूँ, ठीक है। दूसरे दिन आया, 3 से 8, 8 से 11, 11 से 22, सीधा 11 का पचकान ले लिया, और 11 का पचकान लेने के बाद 22, और 22वें दिन शाम को आया तब उसने बता दिया अभी कुछ बोलना नहीं, मैं ही 28 का ले लेता हूँ, कुछ बोल अभी, कुछ लेक्चर सुनना नहीं है मुझे, 22 हो गया तो 30 तो कर ले, अभी करता ही हूं। और अभी मैं आपको बताना चाहता हूं 22 के बाद 30 का पचकान, और एक 30 का पचकान पूरा होने के बाद 30वें दिन शाम को आया, बड़े ढंग से प्रतिक्रमण किया, सुबह गुरुदेव के पास आया दीपक 30 तो हो गया न? लगा तूने 3 का पालना कर दिया होता तो जिंदगी भर प्रस्ताव रहता ना कि चुक गया, गुरुदेव गारंटी के साथ ऐसा ही होता, ये कहां 3 के सामने 30 हो गया। और इनकी आंख में एक चमक देख करके गुरुदेव ने कहा दीपक अब क्या लगता है? गुरुदेव सच बताऊं 30 का उपवास तो पूरा हो गया पचकान के हिसाब से, मगर आप कॉन्शियस से पूछो तो जरूर नहीं लगती कि पालना करो। गुरुदेव ने बोला दीपक फिर किसको देखता है, जब भी आगे करने का मौका होगा फिर से रिपीट करना होगा, यह माहौल तुझे कब मिलेगा? ठीक है गुरुदेव कल आता हूं। और दूसरे दिन 15 का पचकान, 30 के सामने 45, और संबत्सरी का प्रतिक्रमण, 4 घंटे का प्रतिक्रमण खड़े खड़े किया, श्रीपाल नगर में 4 घंटे की परमात्मा की अष्ट प्रकारी पूजा मजे से की, और संबत्सरी प्रतिक्रमण करने के बाद जब दीपक मैं बैठा था गुरुदेव बैठे थे तब दीपक गुरुदेव के पास आया, गुरुदेव की गोद में सर रख करके रोते रोते इतना ही कहा गुरुदेव और भी आप उपकार करो, कल से और भी 15 का पचकान करने के लिए तैयारी है। गुरुदेव मेरा दीपक बहुत हो गया अभी 45 का भी डेयरिंग। हम हर छोटी बाबत में डरते और ये डेयरिंग में सच बताऊं गंदा करने में कुछ डेयरिंग का प्रश्न नहीं आता है, आप कुछ भी अच्छा करने के लिए तैयार हो जाओ लोग डराने वाले आपको मिलते ही रहते हैं, बराबर छे? तमने हम लागे रे शू कोई नहीं नजर लागी तो शू करे बहनों घरे जी ने शू करे उतारी दे। हाँ एम तमे आ बार जी ने प्रवचन की बात करो लोगे नजर लागी लागे उतारी दे, मारी नजर लांबी टकवा न दे कोई, एला अहीं तो ठीक छे 6 दिन के 7 दिन के प्रवचन में तुमने सब कुछ सुना, ये तो सिर्फ नेट प्रैक्टिस थी, आपके लिए कोई चैलेंज नहीं थी या आपको कोई क्रोध कराने वाला नहीं था,
या आपकी वासना को उजागर कराने वाला कोई नहीं था, या आपको लोप कराने के लिए कोई नहीं बैठा था, सब कुछ एवरीथिंग वाज गुड गोइंग, ये एटमॉस्फेयर था आपका। मगर सबसे बड़ी कसौटी दो अब यहाँ से प्रवचन समाप्ति के बाद जो दिन आपके पास आएंगे, यदि आपने सुना है पानी का फ्रिज में रखो बर्फ बन जाता है ना, और बर्फ को फ्रिज से बाहर निकालो तो फिर पानी को फिर गैस पे रखो तो भाप बन के ऊपर जाती है, और फिर ठंडी होती है तो भाप का फिर भी पानी, पानी का बर्फ, बर्फ का भाप, भाप का पानी, पानी का बर्फ, ये इनको साइंस में फिजिकल चेंज कहते हैं, फिजिकल चेंज। और एक बात आती है, दूध में जामुन डालो दही बन जाता है। 15 दिन तक तुम दही ऐसे ही रखो मगर दूध में कन्वर्ट नहीं होगा, फिर दही का मक्खन बन सकता है, मक्खन का घी बन सकता है, नो रिवर्सिबल। इनको बोलते हैं केमिकल चेंज। एक है फिजिकल चेंज, एक है केमिकल चेंज। आप घर से यहां आए, 1 घंटे मैंने प्रवचन में आपको पकड़ के रखा और आपके मन में ये भाव हो गया हम ऐसे करेंगे वैसे करेंगे, और बाहर जाकर के वो ही आप बन गए, तो ये आपका चेंज था। मगर कौन सा चेंज? ओनली फिजिकल चेंज। पानी का बर्फ, बर्फ का फिर पानी, पानी की भाप, भाप का फिर पानी। मगर एक बार दूध में जामुन डाल दिया और दही बन गया। आप यहाँ 6 दिन तक 7 दिन तक प्रवचन में आए और आपने ठोस निर्णय कर दिया, फिर बाहर जाने के बाद भी आपका जीवन और आपका मन नहीं बदलता है, वो है केमिकल चेंज। मैं इतना ही कहूँगा, भगवान शांतिनाथ की परम कृपा, संघ के हर सदस्य का कंधे से कंधे मिला करके ये इतना बड़ा 7 दिन की परिवर्तन प्रवचन माला का आयोजन सफलतापूर्वक संपन्न करना, और सब ये मुझे जो लग रहा है वो फिजिकल चेंज तो आपकी आंखों में दिख रहा है, मगर आज के वीआर के बाद ये चेंज को बरकरार रखना ये आपकी जिम्मेदारी रहेगी। और मैं बताऊं, घर से तुमको यहाँ लाने में सफल हो गया वो ताकत मेरी थी, अभी यहाँ से तुम दिल में मुझे बिठा दो, प्रभु को बिठा दो, वो ताकत तुम्हारी रहेगी। तो अब जवाबदारी तो है, तुमने गम्यू प्रवचन है शू आया आटो के राखो सुगाम गम्यू એટલે એટલે તમને ગમે ઘણાને મને ઘણા પૂછે સાહેબ 1 કલાકના પ્રવચનમાં તમે એટલા બધાને ભેગા કરો આમાં આઉટપુટ શું? મેં તો આટલા લોકોને ઘરથી બહાર કાઢીને ઝઘડા મુક્ત રાખું, મામૂલી તાકાત છે કેમ? આ ઓછી તાકાત છે? આ પણ એક બહુ મોટી તાકાત છે। બાકી તો તમારો સંસાર તો પતિ પત્નીને લગ્ન ત્યાં લગ્ન, બીજી 6ઠે મહિને પતિ પત્નીને કહેવાયો કે આપણા લગ્ન જે ગોરે કરાવે ને ગોર મરી ગયો, તો કે પાપનું ફળ મળવાનું છે તું કે? તમારી આગળથી મારી આટલી જ આશા છે, ફિઝિકલ ચેન્જ તો મેં કરી દીધો, કેમિકલ ચેન્જ એ તમારી પોતાની જવાબદારી છે। ખૂબ પ્રભુના આશીર્વાદ, ગુરુદેવની અનંત કરુણા, આ મારી ABCD, તમારા બાબાની ABCD અલગ છે ને, A for Apple, B for Bed, C for, D for, E for Elephant, F for, આપકે કિસી છોટે બેટે કો બોલો ના વો પૂરી ઝેડ તક બોલ કે ચલેગા, વો સ્કૂલ કી આલ્ફાબેટ હે। મેને અભી ABCD મેરી બતા દી, ઓર તુમ્હારા જો બજાર ઘૂમ રહા હે ના વહાં એક ABCD અલગ ચલ રહી હે, A for Attack, B for BP, C for Cholesterol, D for Diabetes, E for End, બસ બાત ખતમ કરો, આગે ચલ। આપકો જો ABCD જમે ઉસમે બેઠા દેના, બેઠે તો ગયે, અભી દો હી ABCD બચી હે, મેરી હે તો જો તુમને તય કીએ વો, અંતકરણ કે આશીર્વાદ દેતા હું, જો ભી સુના હે યે મેરા નહીં થા। આપ યદી મુજે ધન્યવાદ દેતે હો તો ઇતના દે દો, આઈ વોઝ ધ ગુડ પોસ્ટમેન,
मैंने जो भी पत्र आपके सामने डिलीवरी की वो पत्र लिखा हुआ था भगवान महावीर का और गुरुदेव का, मैं सिर्फ पोस्टमैन बन करके आप तक मैंने डिलीवरी रखी है। पोस्टमैन को क्या मिलता है? ज़्यादा ज़्यादा सैलरी और बहुत खुश हो जाते, बोनस मिलता है। बाकी पोस्टमैन असली मालिक तो वही है ना, तो वही मैं कहता हूँ, मारा नळमां थी तमारी बाल्टी में कहीं पण पाणी आव्युं होय अने ए बदल तमे नळनो आभार मानता हो तो मारी ना नथी, पण नळने खबर छे કે ટાંકીમાં પાણી ન હોત તો મારામાં કશું જ ના આવ્યું હોત। આ મારા નળમાંથી તમારે બાલદીમાં પાણી આવ્યું હોય તો મને ખબર છે દેવગુરુની કૃપાની ટાંકીમાંથી આ પાણી આવ્યું છે। મેં આપસે પૂછના ચાહતો હું, ભગવાન મહાવીર કી બાત અભી નહીં, વર્લ્ડ હેપીનેસ ડે કી બાત મેં કરના ચાહતા હું, યે સર્વે મેં આપકા નંબર 122 મેં આયા, પૂરે હિન્દુસ્તાન કા નંબર મેં રિપીટ કરૂંગા, સત્તા મેં નરેન્દ્ર મોદી કા નંબર 1 પે હો સકતા હૈ, संपत्ति में मुकेश अंबानी का नंबर 1 पे हो सकता है, सौंदर्य में ऐश्वर्या राय का नंबर 1 पे हो सकता है, मगर हैप्पीनेस में नंबर कहां है आपका? वेयर इज? क्या तुम बोलते हो हमारा साहब अब 4 रुपए के मालिक बन के, वेयर यू आर हैप्पीनेस? चलो एक बात और आगे थोड़ी आपको पूछना चाहता हूं, हिंदुस्तान का नंबर हैप्पीनेस में काय में पूछना नहीं चाहता हूं, सर बोलो आपके परिवार में हैप्पीनेस है क्या? नो कमेंट। आपका भाई, आपकी भाभी, आपकी बेटी, आपकी पत्नी, आपका बाप, आपका बेटा, सब मजे में? या बैठने वाले क्यों छोटा सा, सर बोलो आपको हेल्थ चाहिए, वेल्थ चाहिए, हैप्पीनेस चाहिए, मुझे जवाब दो बहुत गंभीरता से, आपका रस किस में, हेल्थ में, वेल्थ में कि हैप्पीनेस में? आप क्या चाहते हो, तगड़ी हेल्थ चाहिए, मस्त वेल्थ चाहिए या गुड हैप्पीनेस चाहिए? आप क्या चाहते हो? नो रिपीटेशन। फिर से बताऊं, सदगुरु आपके जीवन में कहीं हैप्पीनेस का गोल है? गोल गोल, मैं ये सब बात तुम आए सुनने के लिए, सिर्फ मुझे बताओ हैप्पीनेस का गोल है क्या? आप सुबह से लेकर के रात तक आपकी खोपड़ी में जो सोच चलती है वो सोच में कहीं हैप्पीनेस का नंबर है क्या? हेल्थ चाहिए, वेल्थ चाहिए, सक्सेस चाहिए, कहीं हैप्पीनेस शब्द है? ना हो तो ना बोलो प्लीज। आप सुबह से लेकर के जो प्लानिंग बनाते हो, प्लानिंग वो हेल्थ का, वेल्थ का, सक्सेस का या हैप्पीनेस का? बोलो हाँ? समझ में नहीं आता कि ये क्यों है? हेल्थ और वेल्थ होने के बाद हैप्पीनेस आपके पास बची है क्या? बड़ी मुश्किल है। एक आदमी जू पे गया ना, तो उनका मित्र साथ में था, तो सैंडविच लिया। सैंडविच में कमाल की बात तो वो की ऊपर जो बटर आते हैं, बटर फेंक दिया, ककड़ी और टमेटा ब्रेड आता है ना, वो ब्रेड फेंक दिया, ककड़ी और टमेटा खा लिया। उनका मित्र देखते चला कि नई फैशन आई क्या खाने की, अभी तुम्हारी हर फैशन है, હવે તમે પોંગ પેન્ટ પહેરો તો બરમુડો બોલે, બેવકૂફના સરદાર ભિખારી થઈ ગયો તું, બરમુડો શું? તમને આમાં કઈ શરમ ભરમ ના આવે એમ? બહુ ગુજરાતી ભાષામાં જે ભલે ગોધરામાં પણ બોલું, ગામડામાં તમે કોઈ નાની બેબી આગળ જાઓ, નાની બેબી આગળ જાઓ, એ ઢીંગલી લે ને, ઢીંગલી, એ ઢીંગલી લેને તો પણ એને કપડાં પહેરાવે, અને શેરની છોકરીઓ ફાટેલા જીન્સ પહેરે, આ ગામડા ને શહેર વચ્ચેનો ફેર છે, કાં તમે હો કાં? અરે વો લડકા ब्रेड फेंक दिया, टमाटर और ककड़ी खा दिया, समझ में नहीं आया क्या कर रहा है। उनको पूछने का मन हुआ तो पूछ तो लूं, मगर मौन रहा, आगे गया, आगे जाके पानी पूरी ले ली, पानी पूरी में अंदर की पानी और जो चना था ना वो खा गया और ऊपर की पूरी फेंक दी। तब उसको लगा कि निश्चित कोई राग लगता है, ये सारा समझ में नहीं आता है कर क्या रहा है, और सब ये कर दिया ना। फिर उसने पूछा, भाई
ये क्या कर रहा है? ब्रेड फेंक दिया, टमाटर ककड़ी खा गया, पानी और चना खा गया, पूड़ी फेंक दी, आहू पड़े। एक रत्न समान प्रवचन में विवेदन त्यार्थी नियम लीधो से बाढ़ती बार नु खावा बन आवा नियम नहीं लेता पाचा और इफ यू वुड लाइक टू हैप्पीनेस एक ही काम आपको करना है, प्रेम के लिए आपको स्प्रेड करना है, पुण्य के लिए आपको शेयरिंग करना है और हैप्पीनेस के लिए एक राज बताना चाहता हूं। आप ये चाहते हो ना महाराज साहब, आपने पुण्य की बात तो बता दी मगर इनका प्रयोग दिखाओ, शेयरिंग। आपने प्रेम की बात बता दी गुरुदेव, कुछ उपाय दिखाओ स्प्रेडिंग। और आपको हैप्पीनेस की मैंने आपके सामने बात रखना चाहता हूं, एक ही काम करो, लेट गो नेचर। आप यदि चाहते हो कि गुरुदेव हैप्पीनेस चाहिए, एक काम करो, लेट गो नेचर। जहां भी लेट गो नेचर आपके पास आएगा 100% हैप्पीनेस आपकी पूंजी बन जाए। वाई वी आर हैप्पी, वाई वी आर हैप्पी। आपके पास जो कुछ भी व्यवस्था है उसमें कोई व्यवस्था हमारे पास नहीं है, फिर भी हैप्पीनेस क्यों है? एक बात, लेट गो नेचर, जाने दो। सर बोलो ये तुम्हारे पास ताकत है लेट गो नेचर की, ये ताकत तुम लेकर के बैठे हो। जहां भी आपकी हैप्पीनेस डिस्टर्ब होती है वहां इतना ही काम करना, लेट गो नेचर, और देखो हैप्पीनेस आपकी पूंजी बन जाएगी। यू आर रेडी फॉर दी, ये ताकत आपके पास है क्या? एक बहुत बड़े बंगले में रहने वाली सेठानी के वहां कोई काम वाली थी ना, नौकरानी। सेठानी के घर पे नौकरानी आई ना, तब से सेठानी उनको देख रही है और जेलसी हो रही, किसकी? नौकरानी। बहुत बड़ी मजे में नौकरानी, चेहरे के मस्ती के साथ प्रसन्नता के साथ काम करती चलती, और सेठानी को लगा कुछ नहीं है इनके पास, फटी हुई साड़ी, तनख्वाह भी इतना नहीं, खाने के लिए भी पूरा परिवार जब भोजन करता है तो बच्चा जो होता है वो इनको देती है, फिर भी एवरग्रीन, और मैं दुखी हूं और ये मजे में। और एक बार सेठानी ने नौकरानी को पूछ लिया कि तुम सचमुच मजे में? तो कि हां सचमुच मां सचमुच मजे में। कैसे है? तो नहीं तेरे पास, देख मेरे पास क्या है, तेरे पास तो कुछ नहीं है फिर भी तू मजे में क्यों? नौकरानी जो भाई बाबा एक ज कारण मजा में के तुम्हारा साथ मारी सरखामणी नहीं करती क्या? आपके गाड़ी बंगले मोटर साड़ी और गहने के साथ में मेरी कभी कंपेयर नहीं करती, देयरफॉर आई एम हैप्पी मोर देन यू। सेठानी को बात तो बैठी मगर वो नौकरानी की हिम्मत बड़ी, पहली बार। अने नौकरानी सेठानी को भाई एक बात कहू, તમારે સુખી તો હોય તો મારી સાથે તુલના કરવાનું શરૂ કરી દો, તમે કાલથી સુખી છો। તમારી સાથે મારી તુલના હું કરતી નથી, પણ મારી સાથે તમે તુલના કરો તો તમને લાગશે કે ઘણું છે તમારી અલગ। આઈ વુડ લાઈક ટુ આસ્ક યુ, યુ આર હેપ્પી ઓર યુ આર રીચ? તમારી દ્રષ્ટિએ હું કેવો? તમે બધા મને સુખી માનો ભાઈ, મને તમે સુખી માનો, ગપ્પાના મારો સાચું બોલો, મારી આગળ સુખ શું છે? નહીં તમે મને માનતા હો, બોલો, ચાલો સુદામાં સુખી, તમારી દ્રષ્ટિમાં સુદામાં સુખી, સબરી સુખી, નરસિંહ મહેતા સુખી, તમે છે ને એમ એમ હાની, તમને કાલે નરસિંહ મહેતા બની, તમે તો છે ને હર્ષદ મહેતા બનવા ગયા હતા, બધા નરસિંહ મહેતા બની ગયા। તમે
તમે ત્રણ ચાર નામ તમારી સામે આપો, તમે એને માટે મને જવાબ આપો. સુદામા સુખી, સબરી દુખી, નરસિંહ મહેતા સુખી, પુણ્ય શ્રાવક સુખી, તમે બધાને સુખી માનો છો એમ? ભલે તમે હજારોની સંખ્યામાં તમે બેઠા, તમારા મનમાં આને તમે સુખ માનતા નથી, આ બધાને તો તમે દુઃખી માનો છો, ભલે બોલતા નથી, પણ તમે કહો સુદામા દુઃખી હતો, નરસિંહ મહેતા દુઃખી, સબરી દુઃખી અને પુણ્ય શ્રાવક પણ દુઃખી. તમે શ્રદ્ધાના કારણે તમે બોલો છો, પણ તમારું હૃદય આ લોકોને સુખી નથી માનતું. અને આ બધા સુખી હતા એ રિચનેસના કારણે નહીં, પણ હેપીનેસના કારણે. ઓલ વેર ધ હેપી. और एक ही चीज आपके मन बच्ची, इफ यू वुड लाइक टू बी हैप्पी, नो वन कैन चैलेंज, नो वन. नंबर एक पुण्य बढ़ाओ, नंबर दो प्रेम बनाते चलो, और नंबर तीन हैप्पीनेस को आप सिलेक्ट करते चलो. और हैप्पीनेस के लिए एक ही राज, लेट गो ने चले करके बैठो. सच बोलो, ये ताकत आपके पास है कि नहीं? थोड़ी मैं एकदम नीचे की बात करूं, लेट गो नेचर आपके पास. आज के प्रवचन में मैं आपको एक दो तीन बात करना चाहता हूं. एक बात मुझे बता दो, आप ऊपर कितने जाएंगे वो मत चेक करो, गुरुदेव इनसे ज्यादा नीचे नहीं जाएंगे, आज तय कर लो. मैं रिपीट करना चाहता हूं, उत्थान के क्षेत्र में आपका विकास कितना होगा मैं नहीं पूछना चाहता हूं, मगर पतन के क्षेत्र में गुरुदेव इससे नीचे अभी नहीं जाएंगे. बहुत हो गया, बहुत हो गया. एक दिन गुरुदेव था, हम रात्रि भोजन नहीं करते थे, फिर आगे बढ़े गुरुदेव, प्याज आलू नहीं खाते थे, और अभी इतने आगे बढ़ चुके, इतने आगे बढ़ चुके गुरुदेव, हमारा पतन कहां रुकेगा कोई पता नहीं. और एक बात कहूंगा आपको, पतन गतिशील होता है, पतन गतिशील होता है. टेरेस में से तुम पत्थर डालो, पत्थर नीचे आता है, गति बढ़ती है, कम नहीं होगी, बढ़ेगी. एक बार तुम चुके, गलत कॉम्प्रोमाइज तुमने कर दिया, 100% तुम रुकने वाले नहीं हो, बहुत नीचे चले जाएंगे, बहुत नीचे. एक आदमी के खिलाफ किसी ने पत्रिका निकाली थी बिना नाम की, समाज है, गंदी पत्रिका. रोज एक नई पत्रिका उनके नाम से आती थी, दो महीना निकल गया, और एक दिन पता चला कि जो पत्रिका बिना नाम की निकालता था, पता तो चल गया, उनकी आर्थिक स्थिति बहुत कमजोर हो गई. और अपने मित्र को बुला करके एक काम कहा कि उनकी आर्थिक स्थिति बहुत कमजोर है, मेरी ओर से गेहूं चावल, उनके बेटे की फी और मेडिकल की व्यवस्था मेरी ओर से कर देना. उसने बोला इनको मेरा पैसा है, देना है तुझे, दिक्कत क्या है? लॉजिक बहुत लगाया मगर काम नहीं लगा. फिर उसने आखिरी लॉजिक लगाया कि तुम्हें मालूम है समाज में तुम्हें बदनाम करने में उस आदमी ने कुछ बाकी नहीं रखी, તમારા માટે નનામી પત્રિકા લખી હતી, એને તમે મદદ કરવા તૈયાર થયા છો, તો એક કામ તો કરો. ચાલો મારી ના છે જરા તમે કરવા માંગો છો ને, મગર હું એક વાર તો બોલને દો કે જિસકે ખિલાફ તું નહીં આંદોલન ચલાતા મુહિમ ચલાઈ વહી તેરી મદદ કરને કે લે નહીં, કોઈ હિસાબ સે મેરા નામ નહીં આના ચાહીએ. તબ ઉસને પૂછા આપકે નામ આને મેં દિક્કત ક્યા હૈ, તબ ઉનકા લોજિક થા, એને મારા માટે નનામી પત્રિકા બહાર પાડી, મારે એને નનામી મદદ કરવાની છે, મારું નામ કોઈ જગ્યાએ નહીં. નંબર ત્રણ હેપીનેસ. અમારી આગળ કોઈ મોટામાં મોટી તાકાત હોય તો આ એક જ તાકાત. એવરેજ અમારી હેપીનેસને મેં ડિસ્ટર્બ થવા દેતા નથી. એવરેજ ક્યારેક થઈ જાય તો પાછા તરત રિવર્સમાં આવી જઈએ, પણ લગભગ લગભગ એમ લાગે કે વી આર સક્સેસ. નંબર ત્રણ અને નંબર ચાર પવિત્રતા. કપડે ક્લીન હોતે હાર્ટ પ્યોર હોતા હૈ. આજ પહેલો દિવસ છે, પણ મેં આપસે પૂછના ચાહતા હું, પવિત્રતા કે ક્ષેત્ર મેં આપકી માનસિકતા ક્યા? નો કોમ્પ્રોમાઇઝ એટ ઓલ. આ
बाद आज आपको बताना चाहता हूं ओनली थ्री थिंग्स। आपके जीवन में एक लक्ष्मण है कोई जो भाभी के लिए एक लाइन खींच के बैठा था, भाभी प्लीज डोंट क्रॉस दिस लाइन। एक लक्ष्मण, एक श्री कृष्ण जो दुर्योधन को समझाने के लिए गया था, दुर्योधन रहने दे, मैं श्री कृष्ण होके तेरे पास आता हूं, फिर थोड़ा थोड़ी थोड़ी जाने दे, एक छोटी सी गद्दी का टुकड़ा दे दे, मैं कहना चाहता हूं युद्ध नहीं होगा, नहीं देखूंगा युद्ध के मैदान में। और एक विभीषण जो रावण को समझाने के लिए गया था कि भाई ये छोड़ दो, ये आपने बहुत गलत काम किया, मैं आपका खुद का भाई होकर के आपके कहने के लिए आया हूं कि प्लीज छोड़ दो। यह बैठने वाली माताओं को, बहनों को, यंग जनरेशन को पूछना चाहता हूं, आपके जीवन में एक लक्ष्मण, एक कृष्ण और एक विभीषण कहीं भी है क्या? आने वाले छह दिनों में आपसे मैं बहुत कुछ बात करना चाहता हूं, आज थोड़ा सैंपल आपको दे रहा हूं, आपके जीवन में ये तीन में से कोई एक चाहे किसी भी कारण से सीता ने यह लक्ष्मण रेखा क्रॉस कर दी। रावण तब तक सफल नहीं होता जब तक सीता लक्ष्मण रेखा क्रॉस नहीं करती। रावण कमजोर था जब तक सीता लक्ष्मण रेखा के अंदर थी तब। यहां बैठने वाली लड़कियों को, बहनों को पूछना चाहता हूं, हे तुम्हारे पास कोई लक्ष्मण बचाए? चाहे वो लक्ष्मण तुम्हारी मां हो सकती है, तुम्हारा भाई हो सकता है, तुम्हारा पति, तुम्हारा बहन, जो कुछ भी हो, मजाक कर रहे हो, लक्ष्मण को गाली दे रहे हो, मां बोलती है बेटी रात को 10 बजे के पहले घर पे आ जाना, मां ऑर्थोडॉक्स है, ये लड़की बोलती है। अपनी मां की उपस्थिति में लड़की अपने बॉयफ्रेंड के साथ मोबाइल से बात करती है, यह माहौल आ चुका है। जीवन में कोई लक्ष्मण नहीं चाहिए, कोई कृष्ण नहीं चाहिए, कोई विभीषण नहीं चाहिए। चलो बेरोख की बात नहीं, आपसे पूछना चाहता हूं, आपके जीवन में कोई है लक्ष्मण? कोई है? आप बोलो बैठे मैं यहां। बावन साल का दीक्षा प्रया के बाद आज भी गच्छाधिपति जय को सिंह मेरे जीवन में तीनों है। रत्न समय आपको यह नहीं करना, दैट्स ऑल, बात खत्म कर दो। पुण्य के लिए शेयरिंग, प्रेम के लिए स्प्रेडिंग, हैप्पीनेस के लिए लेट गो नेचर, और इफ यू लाइक टू हैव प्योर, डोंट क्रॉस द लाइन। आपको मालूम है ओलंपिक में लाइन में क्रॉस कर दिया माने आउट, एक सेंटीमीटर भी टच हो गया पैर माने निकल जाओ बाहर। चाहे 2 साल से तुम्हारी कड़ी मेहनत थी, तुमने खून पसीना एक करके दिया था, नहीं प्लीज नहीं, आप ओलंपिक में नहीं चलते हो। कहां बड़ी वेदना और व्यथा लेकर आज आपके सामने बैठा हूं, सच बताऊं, आपके घर में धर्म कम नहीं हुआ है, शर्म और संस्कार खत्म होते चले। वेदना वो नहीं है कि आपके घर में पूजा करने वाले कम हो गए, आपके घर में आंखों की शर्म रखने वाले कम होते चले, ये पीड़ा जबरदस्त है और आपको इसमें से बाहर निकलना ही होगा। और एक बात मैं प्रवचन को विराम देने के पहले बताना चाहता हूं, सच बताऊं, मेरा विश्वास, मैं दिल्ली में जाके आया और आज एक बात आपसे कहना चाहूंगा। दिल्ली में एक पत्रकार मुझे मिलने के लिए आई थी, पत्रकार मेरे सामने आ गई, दिल्ली की पत्रकार
इंग्लिश पेपर की हर बात का वो मुझे प्रश्न का पूछने लगी। मेरे ही ओर से जवाब मिलता चला, जवाब मिलते चला, वो हैरान हो गई, वो एग्रेसिव होती चली। उनको लगा ये संत होके मुझे मौन कर देते। हर प्रश्न का जवाब देने के बाद वो लेडी ने मुझे एक प्रश्न मुझे हमारा सब एक बात बताओ, आप जो भी बात बोलते हो ना आपकी कोई मार्केट वैल्यू नहीं है, ये नीति, ये पवित्रता, ये प्रेम, ये सदाचार बाजार में चलता नहीं हमारा साहब। आप दिल्ली में हमारा साहब प्रीमाइसी से बाहर निकलो, हमारा साहब आपकी बात सुनने के लिए कोई तैयार नहीं। हर जगह गुंडागिरी, बदमाशी, अनीति सब कुछ चलता है। आप होंगे सच्चे, मगर आपको मैं इतना ही कहना चाहता हूं, हमारा साहब आपने जो बात बताई उनकी कोई मार्केट वैल्यू नहीं है। और मैं आपको बताऊं, मैं मैट्रिक पास हूं, मैंने कभी सोचा भी नहीं था एक पत्रकार की ओर से ऐसा प्रश्न मेरे सामने आ सकता है, मगर आया। और गुरुदेव की परम कृपा और करुणा की उसी टाइम मैंने वो लेडी को जवाब दे दिया, मैंने एक बात समझ ले, मान लिया तूने बता दिया कि मार्केट वैल्यू मेरी नहीं है, मगर मैं तुझे इतना ही कहना चाहता हूं, मैं भी तेरे साथ 100% मार्केट वैल्यू मैंने जो बताया तुझे वो इसमें किसी की भी नहीं है, मगर मैं तुझे इतना ही कहूंगा, मार्केट वैल्यू वेश्या की होती है, मां की कभी मार्केट वैल्यू नहीं। मान लिया तूने जो कहा वो हमारे लिए मां है, बाजार में उनकी कोई ताकत है कि नहीं, वो लड़की आंख में से आंसू निकल के इतना ही कहा, माना साहब नाउ नो एनी मोर क्वेश्चन। आंख में से आंसू के साथ वो लड़की निकली और दूसरे दिन उसने अपने पेपर में हेडलाइन दे रखी थी, व्हाट इज दिस साधुस मार्केट वैल्यू, पवित्रता, मानव तू मान है, पुण्य के लिए, प्रेम के लिए, प्रसन्नता के लिए, पवित्रता के लिए और लास्ट में परमात्मा के पीछे पागल बनने के लिए। पुण्य के लिए शेयरिंग, प्रेम के लिए स्प्रेडिंग, प्रसन्नता के लिए आपको ही बोलो लेट गो नेचर, पवित्रता के लिए डोंट क्रॉस लाइन और परमात्मा के लिए डिवोटेड, अर्पण कर दू दुनिया भर का हर प्यार तुम्हारे चरणों में, अब सौंप दिया इस जीवन को भगवान तुम्हारे चरणों में, जे दिन से तमने में लागे अमारे तो छे लॉटरी लागी साधु बनू मड़ियो, एटले कदाच अमारी मस्ती समझवा माटे तमारी बुद्धिना बद्दाज परा टूका पड़े। हाउ वी आर एपी आई कांट एक्सप्लेन यू, दिस इज माय एक्सपीरियंस नॉट योर ओपिनियन। क्या मजा लेकर के हम चल रहे पूरी जिंदगी भर तक, यू कांट बिलीव ड्यू टू डिवोटेड। जे दिवसे तमारा पोताना मनमां भाव जागे एक बे प्रश्न तमने पूछीने प्रवचन ने विराम आपवा मांगु छूं। तमारे आम भगवानी जरूर छूं होय तो, लगभग तो होय एवुं देखातुं नथी पण होय तो श्रेणी माटे आम जरूर, अरे भाई इतनी सभा में पूछना भगवान आपको यदि पसंद है तो फॉर व्हाट, वहां सुमतीनाथ भगवान, यहां शांतिनाथ भगवान, धर्मनाथ भगवान, चिंतामणि पार्श्वनाथ, आज दर्शन किया तो ऐसा लगा अहमदाबाद की पूरी थकान 2 मिनट के दर्शन में उतर गई। सच सच कितना भव्यतम तो मंदिर है, जैसा लगा बट बैठ जाए, मगर सुबह जल्दबाजी थी इसलिए, मगर बहुत बड़ी मस्ती से भक्ति करेंगे। बट आई वुड लाइक टू आस्क यू, आपको यदि भगवान से कुछ नाता है तो फॉर व्हाट, क्यों? तमे हाथों पड़ो छे तो है भाई, भगवान सेने माटे जोईए तमारे,
શેને માટે ભાઈ, શેને માટે આલમ? તમને ખબર આમ ઉપર જતા તમે દોરડું પણ પકડો ને, એ ઉપર જવા માટે દોરડાનું આલમન તમે એટલા માટે પકડ્યું કે તમારે ક્યાં ઉપર જવું હતું? ભગવાનને તમે શું કામ પકડવા માંગો છો? ક્યાં હોય? હવે આ મારે તમને પૂછવું પડે, તમે વિચારો છો એટલે લોચા છે આમાં. હે શું હોય એ પણ બોલો ને, કયો સ્વાર્થ છે બોલો ને, કોઈ વિરોધ નહીં આપ બોલો. મેં ચલો અભી અભી લંબા નહીં, સન્ડે કે દિને બેંકમાં બતાવો, દો મિનિટ મેં પ્રવચન કો વિરામ દેતા. મેં ગોરેગામ ગયા હતા, ગોરેગામ મેં બંગાળ નગર એરિયા હૈ, મેં આપકો રિપીટ કરના ચાહતા, તુમ ઇનકા બડા બનતા હું કિસે જવાબ દેના. એક બાપ ને મુજે બતા દિયા, મારા સાહેબ મેરા બેટા કલ મુજે નિરુત્તર કર દિયા. મેરા બોલા ક્યાં? મારા સાહેબ જેબ મેં રૂપિયે થે રૂપિયે નિકાલે और एक रुपया मेरे बेटे को भगवान के मंदिर में गया तो मैंने बोला बेटा ये रुपया तू भंडार में डाल दे मंदिर में. पहली बार माना सर बेटे ने प्रश्न में, पप्पा ये भंडार में पैसा क्यों डालना? चलो वो बाप ने बेटे को क्या जवाब दिया था वो बता पता नहीं, मगर मैं आपसे आपका बेटा आपको पूछे कि पप्पा भंडार में रुपया क्यों डालना, आप क्या जवाब देंगे? जल्दी बेटा समझता नहीं बेटा, इतना अनमेच्योर है वो पुण्य नहीं समझता है, नहीं मैच्योरिटी नहीं है. 5 साल का बेटा है जो अंडरस्टैंडिंग नहीं समझता, उनको कोई पुण्य पुण्य का पता नहीं, और फिर भी आपने उनको बता दिया कि बेटा रुपया डाल दे, और बेटा आपको पूछता है पप्पा भंडार में रुपया क्यों डालना? क्या जे भी दिया वो पक्का? और अभी आपको बेटा मुझे आपने बता दिया, अच्छा आपने बेटे ने पूछा कि बेटा पप्पा भंडार में पैसा क्यों डालना, और आपने बेटे को यह कहा कि हमें जो भी दिया है वो भगवान ने दिया है, बराबर ना? तो बेटा आपको यही पूछता है कि पप्पा फिर भगवान को 1 ही रुपया क्यों देते हो, बाकी सब जेब में क्यों डाल देते हो? नहीं अभी बताओ क्या जवाब है आपका? માને કોઈ એક બી શ્રદ્ધા નહીં ને તમારી? મેં ચાહતા હું જવાબ અપને હાથ સે આ જાય. મેરે દુઃખ કે દિનો મેં વો બડે કામ આતે હૈ, વો સ્તબન પે હમે ભરોસા નહીં. દુઃખ મેં ભગવાન કામ આતે હૈ, યે શબ્દ ભગવાન કી આસાધના હૈ. हम ये भगवान के मार्ग पे निकले को दुख थे इसलिए नहीं, सुख में निकल गए. दुख में डॉक्टर याद आ सकता है, दुख में कोई भी आ सकता है, भगवान नहीं. भगवान सच बताऊं दुख में याद करने के लिए सब कोई है, सुख में याद करने के लिए अकेला भगवान है. आप जब करोड़ों रुपए के मालिक बन जाओ तब आपको भगवान याद आ जाए. કરી શકે ના કોઈ તારા ગુણો ના સરવાળા, યુગો સુધી જળ હર્ષે ભુવન ભાનુ ના અજવાળા, યુગો સુધી જળ હર્ષે ભુવન ભાનુ ના અજવાળા. કેમ ભૂલીશો તુજને ઓ જિન શાસન ના રખવાળા, યુગો સુધી જળ હર્ષે ભુવન ભાનુ ના અજવાળા.